हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो F15 के बारे में। वैसे आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम उसका यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पर आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पर आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।